नहीं वो केबल ख़राब हो गया यार, वो मोबाइल से जो ट्रांसफ़र करते हैं वो फिर केबल। राज के दुकान पे जाके लेंगे। चलो आओ, चलो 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 हम लोग जा रहे हैं डेटा केबल लेने। जा दियो। हुआ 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 डेटा केबल की वजह से काफ़ी तकलीफ हो रही थी। हमारे साथ में तिवारी जी भी गए थे लेने के लिए, और देख सकते हैं बिन्नी भी गए थे लेने के लिए, गोली सेट भी लेने के लिए गए थे। गोली सेट भी हमारे साथ में डेटा केबल लेने गए थे, लेकिन ये था कि वीडियो ये बना रहे थे और डेटा केबल लेने के लिए जा रहे थे। हे गाइस, हाउ आर यू? कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे होंगे। और आज हमारे साथ में व्लॉग में जियाना मैडम भी बैठी हैं, और क्योंकि आप देख सकते हैं कि कुछ इनके सामने ये दिख रहा है और इसको बार बार ये पकड़ने की कोशिश कर रही हैं और फाड़ने की कोशिश कर रही हैं। तो मैंने सोचा क्यों नहीं इनके फाड़ने से पहले मैं व्लॉग शूट कर लूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि पहले मेरे पास एक चार्जर था, और उसी चार्जर का केबल मैं लेकर जाता था, और मोबाइल से कनेक्ट करके जो भी मैं व्लॉग शूट करता था वो मोबाइल से कनेक्ट करके फिर पीसी में लेता था। तो ये बार बार मुझे लेकर के आना जाना पड़ता था। तो मैंने सोचा कि एक डेटा केबल ले लेता हूँ, जिसकी वजह से मुझे इसको कैरी करके लेके जाना नहीं पड़े। इसलिए मैंने एक 150 रुपये का 150 का ये एयरसेल का डेटा केबल ख़रीदा है। अब इसका परफॉर्मेंस मुझे नहीं पता है, लेकिन अब कल इससे डेटा केबल से जो भी वीडियो मैंने शूट किया है उसको मैं अपने पीसी के अंदर ट्रांसफ़र करके देखूंगा कि हाँ ये प्रॉपर काम कर रहा है कि नहीं। तो फाइनली मैंने ये डेटा केबल लिया है, और कल से जितने भी वीडियो शूट होंगे वो इस डेटा केबल के थ्रू ही मेरे कंप्यूटर के अंदर डेटा ट्रांसफ़र होंगे। मैंने सोचा क्यों नहीं आपको ये दिखाऊं। तो ये मेरा डेटा केबल है जो चार्जिंग के भी काम आ सकता है और डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए भी काम आ सकता है। तो चलिए हम इसको ओपन करके देखते हैं कि अंदर क्या है। और ये मेरे सी टाइप, इसका टाइप सी है, जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इसको ओपन कर लेता हूँ, और मेरे ओपन करने से पहले देखिए मैडम ही ओपन करने लगी हैं। जो से हाय, इनका नाम है जियाना, लेकिन हम लोग प्यार से जीव बोलते हैं इनको। तो बहुत क्यूट है जीव हमारे, आप देख सकते हैं। नहीं नहीं, मुंह में नहीं लेना है, मुंह में नहीं लेते हैं इसको। तो चलिए हम लोग इसको ओपन करते हैं, और आप देख सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं। नहीं लग जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं ये सी डेटा केबल है, और ये यूएसबी टाइप है। तो ये हमारे पीसी के कैबिनेट में लगेगा, और ये मोबाइल में, इसके ज़रिए मैं मोबाइल का सारा डेटा नहीं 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 अपने पीसी में ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। तो ये केबल मैं अपने ऑफिस में ही रखूँगा, और मुझे बार बार इस केबल को कैरी करना नहीं पड़ेगा। तो ये परमानेंट ऑफिस में ही रहेगा, और सिर्फ मैं शूट करूँगा और मोबाइल के थ्रू सारा डेटा अपने पीसी में ट्रांसफ़र कर लूँगा। तो ये हमारा आज का काम हो गया। तो मैंने सोचा क्यों नहीं ये आप तक शेयर करूं। तो ये मेरा आज का नया डेटा केबल है। तो मिलिए हमारे जियो से, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। बाय बाय, टेक केयर। ये भी आपको बाय बाय बोल रही हैं। बाय बाय।